हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। एंड बहुत लोगों ने मुझे मैसेज किया यार कि हमें भी सीखना है ओरिजिनल साउंड, खुद का साउंड कैसे बनाते हैं, कौन सा ऐप यूज़ होता है, म्यूज़िक कैसे डालते हैं। तो आज मैं वही बताने जा रहा हूँ गाइस। तो सबसे पहले आपको चाहिए मोबाइल, चाहे वो एप्पल हो या एंड्रॉयड, कोई भी चलता है। जस्ट एक ऐप लगता है इन शॉर्ट, वो आपको फ्री अवेलेबल है। आप ऐप स्टोर पे या प्ले स्टोर पे जाकर चेक कर सकते हैं, उसको डाउनलोड कर लेना है गाइज। एंड देन रियल प्रोसेस चालू होती है ओरिजिनल साउंड की। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके जो डायलॉग है वो रिकॉर्ड करने हैं उस ऐप में। उस ऐप में ऑप्शन है म्यूज़िक के, वहाँ पर आप जाते हो तब वो ऑप्शन शो होता है रिकॉर्डिंग करके। तो यहाँ पर बाजू में वो पूरी प्रोसेस आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग डाली मैंने, तो आप चेक कर लें। तो आपके जो डायलॉग है वो आपको रिकॉर्डिंग करना है। तो फर्स्ट मैंने जो साउंड बनाया है तो वो है कि भाई मुझे बता दुनिया में सबसे ज़्यादा बारिश कहाँ पर होती है। तो ये मेरा डायलॉग है। और अगले बंदे का डायलॉग है, यार भाई मुझे नहीं पता, मेरा जनरल नॉलेज इतना अच्छा नहीं है। तो उसके बाद फिर से मेरा डायलॉग है कि अरे पागल, ज़मीन पर होती है सबसे ज़्यादा बारिश, ऐसी लाइन। तो उसके बाद है जो फनी साउंड इफेक्ट। आपको क्या करना है, वो रिकॉर्डिंग करके एडजस्ट कर देना है सब। और उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है कि अगर आपके पास एप्पल है तो यूट्यूब पे जाना है और फनी साउंड इफेक्ट डालना है, वाइन साउंड इफेक्ट, लाफिंग साउंड इफेक्ट, आपको जो भी चाहिए तो उसके साउंड के पीछे डालना है। जो साउंड मतलब डायलॉग एंड होने के बाद जो फनी साउंड में डालता हूँ वो, तो आपको सर्च करना है। अगर आपके पास एप्पल है तो आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके उसको आप प्लेस कर सकते हो। सिंपल, ज़्यादा लॉन्ग प्रोसेस नहीं है, आपको यहाँ पर शो हो रही होगी। और जो है एंड्रॉयड के लिए, तो आपको क्या करना है, सिंपली जो वीडियो है आप वो स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर आपके मोबाइल में ऑप्शन अवेलेबल है तो आप भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके वो वीडियो प्लेस कर सकते हो। अगर नहीं है तो आपको सिंपली क्या करना है, वो वीडियो डाउनलोड करना है जो फनी साउंड इफेक्ट है, और उसको डाउनलोड करके आपको जहाँ से जहाँ चाहिए वो क्रॉप करके प्लेस कर देना है। ये प्रोसेस है ओरिजिनल साउंड की। और इसके बाद की जो प्रोसेस है, आपको वो साउंड बनने के बाद, ये साउंड मेरा कंप्लीट हो चुका है। तो ये साउंड बनने के बाद आपको क्या करना है कि वो साउंड आपको टिकटॉक पे पोस्ट करना है प्राइवेट में पोस्ट करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, वो साउंड पे वहाँ पर क्लिक करना है, तो वहाँ पर क्लिक करना है प्राइवेट के उस पर। और आपको वीडियो बनानी है उस पर। वीडियो बनाने के बाद आपको वो ड्राफ्ट में डालनी है, जो आपका प्राइवेट साउंड था वो डिलीट कर देना है। तो उसके बाद वो आपके नाम से शो होगी, मतलब जैसे मेरी उसकी ओरिजिनल साउंड ऑफ शुभम राठौर। तो होप गाइस आपको समझ में आ गया होगा कि ओरिजिनल साउंड कैसे बनाते हैं। एंड अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। यूज़र नेम है shubhamrathod.xd। थैंक यू सो मच गाइज, कीप लविंग, कीप सपोर्टिंग, एंड एज ऑलवेज डू वॉट एवर यू वॉन्ट टू डू। बाय। भाई मुझे बता दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश कहाँ पर होती है। पता नहीं यार भाई, मेरा जनरल नॉलेज इतना अच्छा नहीं है। अरे पागल, जमीन पर होती है।